आज हजारीबाग में कोरियन थेरेपी सेंटर हुरुरु में आज एक एमएन वर्मा सर हमारे कैरोप्रैक्टिक स्पेशल आए हुए हैं और आज पैरों को देख सकते हैं कि जो प्रॉब्लम होती है छोटी बड़ी हो जाती है हमारी पैरों की अंगूठे और एक व्यक्ति का जो बीमारी होती है जिसके कारण से लोग तकलीफ हो जाते हैं, पीड़ित हो जाते हैं और सर डायग्नोसिस कर रहे हैं, चेक कर रहे हैं। आज क्या नाम है आपका? सोनी देवी। हाँ? सोनी देवी। सोनी देवी। हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर एमएन वर्मा धनबाद से। आज मैं यहाँ हजारीबाग में कोरियन थेरेपी सेंटर है वहाँ पे आया हूँ और ये मेरे पहले पेशेंट हैं। तो इनका जो प्रॉब्लम है मेनली वो है कि इनके एक तो कान में आवाज़ आ रहा है, ठीक है, पिछले 3 महीने से, और सर्वाइकल में इनका C2C3 हड्डी जो है वो थोड़ा सा डिजेनरेटिव, थोड़ा चेंजेस आया उसमें और हल्का सा थोड़ा टिल्ट हो रहा है गर्दन एक साइड में। मतलब सर कुछ भारी सामान से उठा लिए थे ये, तो 3 महीने से काफ़ी मेडिसिन लिए बट कोई रिलीफ नहीं हो पा रहा है। तो डायग्नोसिस में हम लोग ये देखे कि इनका जो ट्रापेजियस मसल वो भी टाइट है और एक साइड का पेल्विक हड्डी जो टिल्टेड है ना, जो इनके हस्बैंड को भी दिखाए भी है ना सर, एक साइड का बॉडी उठा हुआ है ना, कमर का हड्डी भी टिल्टेड है थोड़ा। तो ट्रीटमेंट हम लोग करते हैं, तो कोशिश करेंगे जल्द से जल्द ठीक करने का, पर देखते हैं कि कितने सेशंस लगेंगे और पहले दिन में मैडम को क्या रिलीफ होता है वो हम लोग पोस्ट ट्रीटमेंट सुनेंगे मैडम से भी और सर से भी, ठीक है? देखिए बॉडी लूज रखिएगा, पैर सीधा रखें, लूज, बिल्कुल लूज रख दीजिए, छोड़ दीजिए, लूज कीजिए। ये हम लोग एंकल का एडजस्टमेंट कर रहे हैं, खास करके नेविकुलर और टेलस को हम लोग सेट कर रहे हैं, ठीक है? इसको थोड़ा होल्ड करेंगे जरा, काफी पतली है, लूज रखिए। मैडम कोई पेन हुआ क्या? नहीं ना, खींचिए। छोड़ दीजिए। रिलैक्स रखिए मैम, रिलैक्स छोड़ दीजिए पैर को, लूज कीजिए। अभी थोड़ी सी पैर का अंगूठा एंकल का ही एडजस्टमेंट किए हैं, और जो लेग लेंथ था वो ऑलमोस्ट बराबर हो गया, ठीक है? जैसे कमर का हम लोग ट्रीटमेंट करेंगे, पेल्विक नॉर्मल होगा, वो अपने जगह पर चला जाएगा। पैर को तुम रिलैक्स छोड़ दीजिए। उल्टा रेट छोड़िए, लूज रखिए, गहरा सांस लीजिए, छोड़िए, एक और, छोड़िए, बस। और यहाँ लग रहा है या यहाँ लग रहा है? यहाँ लग रहा है ना, थोड़ा सा नीचे चले जाकर, हल्का सा नीचे, रिलैक्स, गहरा सांस लीजिए, रिलैक्स करिए, ठीक है? और किनारे ही तरफ, और किनारे यहाँ गए, गर्दन बॉडी सीधा रखिए, गहरा सांस लीजिए, छोड़िए, और सीधा लेटिए, करवट लीजिए, सीधा लेटिए, ऐसे सीधा रहना आपको, पैर उठाइए, पैर को फोल्ड कीजिए, वहां दीजिए, इसका ऐसे पकड़िए, दर्द हो रहा है क्या? फिर अब डर रहे थे, दर्द हो जाएगा, और किनारे, बस सीधा करके
अभी शो के लिखे दो। ऑलमोस्ट बराबर हुआ। ये पहले डाउन था ना, ये पहले डाउन था, ये उठा हुआ था। अब ये थोड़ा डाउन हुआ, ये उठ गया, ठीक है, अपने जगह पे लेकर आए हैं, उसको सेट करेंगे, सेट हो जाएगा। हॉस्पिटल चलिए बस ऐसे ही स्ट्रेट लूज रखिए। ये पैर थोड़ा अपने जगह पे था, वो शॉर्ट था, उसको डाउनवर्ड किए, ठीक है, लूज रखिए। की तरह आवाज कर रहा है ना, छोटा स्कूल नहीं है, नहीं यहाँ से नहीं है, लूज रखिए, लूज रखिए, लूज रखिए। ये एडजस्टमेंट था, थोड़ी देर हल्का लगेगा, आराम से लेटे रहिए, ठीक है। अच्छा लग रहा है, पूरा हल्का महसूस हो रहा है। ट्रीटमेंट करने के दौरान कहीं कोई पेन आया आपको? नहीं। आराम लग रहा है, रिलैक्स लग रहा है? हाँ।